माउंट एवरेस्ट रे प्रबल तुषारपात फसिले हजारू अधिक पर्वतारोही जारी रही उद्धार कार्य। विश्वर सर्वोच्च शिखर माउंट एवरेस्ट रे तुषारपात जो फसी रही हजारू अधिक पर्वतारोही। तेज अंपटे से बचाई उद्धार कार्य जारी रहा बेले एपर्यंत 350 पर्वतारोही को सुरक्षित स्थान को नि तेरे प्रबल तुषारपात जो एवरेस्ट तिब्बतीय अंशर प्राय 1000 अधिक पर्वतारोही फसी रही तेज केवल 200 पर्वतारोही उद्धारकारी दल सहित जोगाजोग रही। उद्धारकारी टीम से सुरक्षित स्थान को आनिबा कार्य नियोजित रही। पर्वतारोही माने प्राय 4200 मीटर उच्चतार फसी रही। सेपटे प्रशासन एवरेस्ट टिकेट बिक्री उपरे रोक लगाई। एही ऋतुरे हिमालय अंचल में तुषारपात बहुत कम देखा जाउथबारु साधारणतः ट्रेकिंग पई सबुठारु निरापद ऋतु भाव में विवेचना करा जाय। किंतु गत सप्ताह तिब्बतीय अंचल में प्रबल तुषारपात और वर्षा होइतला जहा फल ट्रेकिंग कष्टकर हो जाइतला। तेबे एबे नेपाल में प्रबल वर्षा जोगु यह प्रभावित होइतिबा बेले नेपाल में बन्या एवं भूस्खलन जोगु अनेकंकर जीवन चली जाइछे। ब्यूरो रिपोर्ट हिरांचल लाइव। तेरे एभली किसी गुरुत्वपूर्ण खबर देखा चाहती आम चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करो।